मर्द की बर्बादी उसी दिन से शुरू हो जाती है जिस दिन से वह पराई स्त्री में खुशी ढूंढने लगता है। पराई स्त्री से बात करके उसे सुकून मिलने लगता है और पराई स्त्री पर बिना किसी संकोच के पैसे खर्च करने लगता है। क्योंकि जिस दिन आपकी पत्नी को पता चल गया कि आपका उससे मन भर गया है, उसी दिन से आपकी पत्नी आपको मन से उतार देगा। उस दिन के बाद आप उसके सिर्फ नाम के पति रहोगे। वह रहेंगी तो आपके साथ, पर सिर्फ अपने बच्चों के बारे में सोचकर कि अगर वह चली गई तो उसकी औलाद का क्या होगा। इसीलिए दोस्तों, अगर शादी होने के बाद किसी और से प्यार करना गलत है तो प्यार करने के बाद किसी और से शादी करना भी तो गलत है। इसलिए शादी उससे मत करो जिसके साथ आप रह सकते हो, बल्कि शादी उससे करो जिसके बिना आप रह नहीं सकते। बात से सहमत हों तो लाइक करके